Thank you very much for such a nice introduction, and I am really grateful to Dr. Sumer for such a kind invitation here. And I am so excited to see my friends, especially Professor Taiba Vaseem, Dr. Ambreen, Dr. Lamis, and now Dr. Simon too. So this is a wonderful session. May I know how many faculty members are here? Right. So majority are the students, right? And the students who are present here, what is your thought process about research? Because I want to know how many of you are doing some research, they are having some publications, as Dr. Taiba has motivated you a lot. Unne kaha ki main apne har interview mein apni publication ke saath dekhi. So may I know how many of you have your publications? My dear students, don't hesitate. Agar hai to just raise your hand. बायोएथिक्स किया खोलते हैं तो आई वांट टू नो कि आप लोगों में से कितने लोगों ने रिसर्च पब्लिश की. वेरी गुड. आईआरबी अप्रूवल लिया. हाउ मेनी ऑफ यू गॉट आईआरबी अप्रूवल? एक ने पब्लिश की और आईआरबी अप्रूवल कितने ने लिया? राइट. थैंक यू सो मच. बहुत शुक्रिया. राइट. सो माय पैशन इज रिसर्च. ठीक. किसी भी फील्ड में जाए, बायोएथिक्स एज डॉक्टर तैयबा हैज सेड, आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, पहली चीज जो आपको आर्ट एंड स्किल आपको आनी चाहिए, दैट इज रिसर्च. और रिसर्च में लोग रिसर्च क्यों नहीं करते, हमने इस टॉपिक पे भी रिसर्च की. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग दैट वी फाउंड आउट वाज दैट पीपल डोंट नो हाउ टू डू रिसर्च. मैंने कहा आईआरबी कितने लोगों ने दिया, आईआरबी होता क्या है, दिस इज द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो मोस्ट ऑफ द पीपल दे डोंट नो how to do research, how to get IRB approvals, how to get ethical review boards and everything that is in hand. और वो तमाम चीजें हमें in the end क्या face करने पड़ते हैं problems? The first problem is just in front of you. This is the news. 4 Pakistani research papers on COVID-19 retracted. What could be the reason? Yes. Fabrication, falsification, misconduct, rapid publications, pressure of promotions, pressure of getting passed, pressure of being interviewed. और interviewer क्या पूछ रहे हैं? Research का है. वो ये नहीं पूछ रहा आपके पास research culture है या नहीं, आपके पास IRB है या नहीं, ethical board है या नहीं, mentor है या नहीं, supervisor है या नहीं. No. They are asking you one question. What is the outcome? What is your research publication? Would you please एंड स्पेशली नंबर. अब तो क्वालिटी भी आ रही है, सीआईबी ने भी इंटरव्यू रख दिए हैं, बिकॉज नंबर इज गिविंग अस अनदर फेक डेटा. नंबर में भी एक और फेक डेटा की पूरी स्टोरी शुरू हो गई. और फिर उससे ज्यादा अगर हम आगे जाएं, अभी नोविस की बात हो रही थी, आई एम सो इम्प्रेस्ड जब नोविस का कहा दे फॉलो द रूल्स. एक्सपर्ट्स क्या करते हैं? परहैप्स दे डिवाइस देयर ओन रूल्स, राइट. This is a Chinese scientist who edited baby genes, jailed for 3 years. What he did? There were 2 twin sisters. He edited the gene of one, and when they were born, one was totally different from the other sister. Dr. Mrini, इधर देख रहे हैं कि ये हो तो सकता है ना, अगर twins दो अलग अलग eggs से हो तो फिर तो हो सकता है. But they were from the same egg, right? दोनों की genes एक थी, उसने edit किया और change कर दिया. होना चाहिए. But he was jailed. अब मसला क्या हुआ? Again of ethics. अगर ये काम शुरू हो गया तो हमारी इंसानी नस्ल की बका के एथिक्स की जिम्मेदारी कौन लेगा? And that is why he was jailed. The work which he discussed in exclusive interviews with the Association of Press was denounced as medically unnecessary and unethical because of the possible harm to other genes and because the DNA changes can pass to future generations. अभी तक COVID-19 भी एक मिस्ट्री है. बहुत से लोगों का ख्याल है कि वुहान में कुछ एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे. स्टिल इट इज अ मिस्ट्री. इज इट अ बायोटेररिज्म और नॉट? स्टिल
आई थिंक जो कि मुझे एपिडेमियोलॉजी का नॉलेज है, डॉक्टर मैन इसको आगे फर्दर भी कह सकते हैं, वी हैव नॉट सीन एनी वायरस दैट इज रेप्लिकेटिंग लाइक कोविड वायरस. अभी आपके पास फिर एक एक्वाटोरस भी आ गया, COVID-19 ओमिक्रॉन की सब टाइप. हमने कभी म्यूटेशन इतनी रैपिड अपनी जिंदगी में नहीं देखी. 100 साल के बाद SC पैंडेमिक देखी आफ्टर 100 ईयर्स, राइट? और वायरस अभी आपके इकोसिस्टम में मौजूद है एंड इट वुड स्टे देयर. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर शहजाद, वी वार्मली वेलकम डॉक्टर शहजाद अली खान. सो वी वुड डिस्कस अबाउट फॉलोइंग इंपॉर्टेंट थिंग्स बिकॉज एज ए मेडिकल एजुकेशन आई हैव टू गिव यू आर लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स. What is the importance of research ethics? What are the ethical issues in research? How to identify the components of informed consent? International guidelines related to research ethics? And what is my take-home message? The most important part is, as we are talking about novel patient management, again, this word novel, again gives me another question mark about bioethics. Everything that is coming from patient management, it has to be passed through ethical boards. It has to be passed through certain approvals, and especially through Drug Regulatory Authority of Pakistan. So the ethics give us the rule of conduct of carrying out research. Ethical issues are present at all the stages of research, and following the research ethics is an essential part of the research process. Why? Why we want another degree? You aap log research karenge us sabit mein, hum kyun is research ethics pe itna zor dete? Because we want to do beneficence. Hum fayda karna chahte hain. No harm. We don't want to harm anyone. Next is we want to do justice. We don't want to bring vulnerable populations in our research. We don't want our students to get into the research because of coercion, because of the pressure, because of some passing and failing criteria in their mind, as Dr. Saima has already told you, right? And as Dr. Lamise has told you about the importance of different things that you should keep in your mind, right? So our principles like minimizing the risk of harm, obtaining informed consent, protecting anonymity and confidentiality, avoiding deceptive practices, giving participants the right to withdraw from the research. जब आप रिसर्च में कोई कंसेंट लेते हैं, यू हैव टू टेल ईच एंड एवरी हार्म, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस. हैव यू एवर सीन एनी कंसेंट फॉर्म? किसी ने देखा है इस हॉल में कोई कंसेंट फॉर्म? वेरी नाइस, आपने पहले हाथ खड़ा किया है. कौन सा कंसेंट फॉर्म आपने देखा? You have done a research and you made a consent form. Am I right? Right. Kisi ne consent form bana hua dekha hai? Already bana hua consent form aapke paas share hua. Anybody who has went any operation, operative procedure pe hota hai. That is again consent form. Kya likha hota hai? Hum har tarah ke aapki zimmedari. Hum har tarah ke anesthesia mein, har tarah ke operation ke इजाजत देते हैं और हर तरह के मुमकिन खतरात की जिम्मेदारी सर्जन या गायनोकोलॉजिस्ट या डॉक्टर पे नहीं होगी, ये हम कबूल करते हैं. डू यू थिंक दिस इज एन इन्फॉर्म्ड कंसेंट? डू यू थिंक दिस इज द कंसेंट दैट आई एम टॉकिंग ऑफ? सोचिएगा, दिस इज द क्वेश्चन मार्क जो कि मैं एंड पे दोबारा इसके ऊपर आऊंगी कि हम कर क्या रहे हैं और हम बात करते हैं ऑटोनॉमी की, जस्टिस की, राइट, बेनिफिशियंस की एंड नो हार्म और नॉन बेनिफिशियंस की. सो द रिसर्च इज ऑलवेज स्टार्टेड विद अ प्रॉब्लम. प्रॉब्लम मैंने अभी आपको एक बताया, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है. एक और प्रॉब्लम भी है, हमारे गायनी के बहुत से कलीग्स हैं, आई एम सो हैप्पी दे आर हियर हमारे साथ, डॉक्टर शहजाद और डॉक्टर सुमैर कम्युनिटी मेडिसिन के लिए. एक खातून का ऑपरेशन हो रहे टू स्टॉप फर्दर कंसेप्शंस फैमिली प्लानिंग के लिए, जो हम उसे लसबंदी या ट्यूबलाइजेशन कहते हैं, उसका कॉन्सेंट कौन देता है? डोंट टेल मी. यस, दिस इज द रियलिटी, दिस इज द रियलिटी. ठीक है स्टूडेंट्स, तुम समझ आ रही है आपको कि प्रॉब्लम कहाँ कहाँ पर है? प्रॉब्लम्स आर सो मेनी एंड दे आर प्रेजेंट अराउंड यू. यू जस्ट हैव टू पिक वन प्रॉब्लम. आप लोग रिसर्च क्यों नहीं करते? प्रॉब्लम नहीं है ना, प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा.
try looking for the problems. एक problem कि अगर एक खातून की family complete है और वो further conceive नहीं करना चाहती तो उसका consent किसको देना चाहिए? Again this is a problem and we have to look for the solutions, right? कितनी खातून की जान चली गई है? Maternal mortality अभी भी पाकिस्तान में आपकी triple figure में, right? आप 170 पर 100,000 women के साथ खड़े हैं. आपकी इन्फेंट मोर्टैलिटी इस वक्त दुनिया के 10 मुल्कों में शामिल है. न्यूनेटल मोर्टैलिटी में आप अक्सर टॉप पे होते हैं और कभी सेकंड पे आ जाते हैं, फिर टॉप पे चले जाते हैं, राइट? तो इस सूरत हाल में कंसेंट लेने के लिए हस्बैंड को गायनेकोलॉजिस्ट ढूंढ रही होती है. देन वी हैव टू डेवलप अ रिसर्च क्वेश्चन, देन वी हैव टू डिजाइन अ रिसर्च, data collection, data analysis, and research dissemination. After this presentation, if most of the students, they are coming up with certain important research questions, I think my duty has been done. Mera ye sari mehnat yahan aane ki, khade hone ki, present karne ki, I would get the reward. Agar aap mein se ek bhi student is kabil ho jayega to apni research ke liye ek research question डिजाइन कर लेगा, एक रिसर्च प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लेगा और उसको लेकर आगे चलेगा. वंस यू हैव डेवलप योर रिसर्च क्वेश्चन, देन यू हैव टू गो फॉर एथिकल परमिशन. सबसे पहले तो आपने फिजिबिलिटी डिटरमिन कर ली उसकी, कि फिजिबल है, इंटरेस्ट का है या नहीं. इंटरेस्ट किसका देखते हैं? अपना तो देख रहे ही देख रहे हैं, अपनी कम्युनिटी का देख रहे हैं. इज योर कम्युनिटी इज गेटिंग एनी बेनिफिट ऑफ इट? ठीक है, जब मेंटोरिंग की हमने बात की थी, उसका फायदा किसको होगा? मेंटोर का फायदा सबसे ज्यादा उसको होगा जिसने उसको अपना मेंटोर बना रहा है. हजरत मूसा को फायदा हुआ था जब खजर ने आके उसको रास्ता दिखा दिया था, वरना वो तो समझ गए थे मुझे सब इल्म हासिल हो गया. ऐसे ही है, तो जो मेंटोर का फायदा स्टूडेंट को होता है, रिसर्च का फायदा कम्युनिटी को होता है, राइट? तो आपको तो फायदा होगा इन द फॉर्म ऑफ पब्लिकेशन, इन द फॉर्म ऑफ इंटरव्यू, बट योर कम्युनिटी मस्ट गेट सम बेनिफिट आउट ऑफ इट. अदरवाइज क्या होता है कि हमारे बहुत सी रिसर्च पब्लिकेशंस थीसिस की फॉर्म में लाइब्रेरीज में रहती हैं और हमारे ये वर्दी कोलीग्स डॉक्टर समेर और डॉक्टर शहजाद इस बात को सेकंड करेंगे कि बहुत से थीसिस को हमने रद्दी में लिखते भी देखे. सो दिस इज द क्वालिटी ऑफ द रिसर्च दैट वुड डिटरमिन इधर इट वुड बी पब्लिश्ड और इट वुड पैरिश. रद्दी की जीनत बनेगी या वो पब्लिश होगी, और पब्लिश impact factor journal, international journal should be the target. So our research problem must go into research question and then don't stop here. Don't stop here. Time to present it and ethical review board. बहुत से लोगों की publish हो जाती है और बाद में उन्हें पता चलता है अच्छा review board से भी करवा लेती. Publication के लिए now currently we have two journals in King Edward Medical University. One is another King Edward Medical University that is in Thomson Reuters in Master Journal list. And the second is the student journal, JSPAR, right? We have more than 10,000 submissions in another King Edward Medical University. And when we ask them for IRB approvals or ethical approvals, the first email answer would always be, ye to humne di nahi. Research complete hogi, aapne submit kar di publication ke liye ja rahe hain, aur journal wale keh rahe hain ki iski hume ethical approval de do. To wahan par masla मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अब एथिकल अप्रूवल लेना जब रिसर्च कंप्लीट हो गई और आप पब्लिकेशन के स्टेज पर हैं तो आपको मुश्किल होगी. नोबडी वुड गिव यू द एथिकल अप्रूवल्स. सो ट्राई टू गेट इट. कब लेनी है? जब आपका रिसर्च क्वेश्चन आपने सोच लिया, राइट? अब ये कुछ क्वेश्चन है जिसके जवाब मुझे आपने ही देने, राइट? व्हाट स्टडी नीड्स एथिकल अप्रूवल? जी, कौन सी स्टडीज एथिकल अप्रूवल उनको चाहिए? Whether the information is collected directly from subjects or from existing records not in the public domain, do you need ethical approvals from the student side? या आपके जो हमारे में से कॉलेज के फोर्थ के स्टूडेंट्स हैं? Different years. अच्छा, right. मैंने कई में अपने स्टूडेंट्स को बताया कि आई एम गोइंग टू भिंडरावाला मेडिकल कॉलेज, पूरी बस भर के आ रही है. तो इन गाइस थिंक तो किसी और लेक्चर हॉल में होगी. Because I can't identify the students of King Edward here, but I think जितने भी हमारे students बैठे हैं, कोई इसका आंसर देगा? चाहिए नहीं चाहिए ethical approval? Public domain में नहीं है.
रिकॉर्ड्स में मौजूद है, हॉस्पिटल रिकॉर्ड में मौजूद है। चाहिए नहीं चाहिए? क्विकली यस चाहिए। वेदर द रिसर्च इज टू बी पब्लिश्ड और नॉट वुड डिपेंड ऑन एथिकल अप्रूवल। अगर एथिकल अप्रूवल नहीं है तो ये नहीं पब्लिश होगी। वेदर द फोकस ऑफ द रिसर्च इज द सब्जेक्ट, अगर सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट का भी परमिशन चाहिए। वेदर द रिसर्च इज ऑब्जर्वेशनल, एक्सपेरिमेंटल, कोरिलेशनल और डिस्क्रिप्टिव। अगला सवाल आपको वैसे ये पूछना चाहिए, ठीक है, कि इसकी टाइप क्या है, डिस्क्रिप्टिव है, एक्सपेरिमेंटल है। हर एक का इन्फॉर्म कॉन्सेंट डिफरेंट हो जाएगा। वेदर अ सिमिलर प्रोजेक्ट हैज बीन अप्रूव्ड एल्सवेयर और नॉट, राइट। फॉर एग्जाम्पल अगर केई में या फातना चिना में या अलामा इकबाल में ये रिसर्च हुई हुई है तो चांसेस ज्यादा है कि आप जब एथिकल अप्रूवल के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको इजाजत मिल जाएगी। So you must have the record of anything that has been published elsewhere and that is similar. Whether the research is required basic or applied knowledge and whether the research is primarily for teaching or training purposes or whether the primary purpose is the acquisition of knowledge. Here I have a very interesting thing. It is more like a joke that you will be fresh. I will ask you a question, basic or applied research mein fark kya? Any student who wants to tell me basic research and applied research mein kya fark hai? जी बिलीव मी, जो हम सारे हैं वी ऑल आर स्टूडेंट्स, हम सारे यहाँ स्टूडेंट्स ही बैठे हुए हैं। इधर वी आर डीन और प्रोफेसर, वी आर स्टिल स्टूडेंट्स, ऐसे ही ना जी। क्या समझते हैं अप्लाइड और बेसिक में क्या फर्क है? जब मैं अपने स्टूडेंट से क्वेश्चन करती हूँ मुझे बहुत एक इंटरेस्टिंग जवाब मिलता है। डॉक्टर शहजाद आप जरूर सुनिएगा, वो कहते हैं जी मैडम जो बेसिक साइंस में रिसर्च होती है वो बेसिक होती है और जो क्लिनिकल साइंस में रिसर्च होती है ना दैट इज अप्लाइड। मैंने कहा दिल चाहते हैं मैं ना आप लोगों के हाथ छोड़ लूँ, इतनी प्यारी आपने बात की है। आइडियली तो यही होना चाहिए, आइडियली तो यही होना चाहिए। बेसिक रिसर्च वो है जिसके ऊपर आप एक न्यू नॉलेज क्रिएट कर रहे हैं। अप्लाइड रिसर्च ये एग्जिस्टिंग नॉलेज में आप ऐड कर रहे हैं। जो लोग न्यू नॉलेज क्रिएट करते हैं वो तो बहुत बड़ा काम है, वो तो नोबेल प्राइज भी उनके लिए छोटी चीज है, वो तो बहुत बड़ा काम करते हैं। एंड आई वुड प्रे एंड आई विश कि हमारे जितने बेसिक डिपार्टमेंट्स हैं वो सब बेसिक रिसर्च ही करें, राइट। लेकिन हम मोस्टली अप्लाइड रिसर्च कर रहे हैं, हम एग्जिस्टिंग नॉलेज ही को फर्दर प्रोग्रेस करा रहे हैं। मैं थोड़ा सा आगे जाऊंगी क्योंकि फॉर्म कंसेंट मैंने सारी आपसे बात कर ली। नाउ आई वांट टू गो टू एन इम्पॉर्टेंट थिंग जिसके मैंने शुरू में ही बात की थी कि रिट्रैक्ट होगा। मैंने मैं आखिर में जवाब दूंगी क्यों रिट्रैक्ट होगा, बिकॉज ऑफ दिस फैब्रिकेशन। एंड व्हाट इज फैब्रिकेशन, क्या होता है? मैन्युफैक्चर करना, बनाना, राइट। ये आपके सामने फैक्ट्री में चीजें तैयार हो रही है। इसी तरह रिसर्च के लिए आई डोंट वांट टू से दिस, लेकिन पाकिस्तान में फैक्ट्रीज में रिसर्च हो रही है एंड दिस इज सो अनएथिकल एंड डीमीनिंग नॉट ओनली फॉर द रिसर्चर्स बट फॉर योर कंट्री पाकिस्तान। जब आप पाकिस्तान का नाम लेके कहीं किसी प्लेटफॉर्म में खड़े होते कहते ये रिसर्च है और उसका डेटा प्रेजेंट करते हैं, देयर इज अ बिग क्वेश्चन मार्क। चाहे वो एक्सप्रेस करें ना करें, कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली दे नो देयर आर पीपल हु आर डूइंग फैब्रिकेशन, राइट। सो कमेटी ऑन पब्लिकेशन एथिक्स इसके लिए एक काम करती है और आई वुड से कि आप इसकी वेबसाइट पे जरूर जाएं और देखें। हमारे दोनों जर्नल जर्नल ऑफ किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी जिसमें ज़्यादातर हमारे पास इंटरनेशनल फैकल्टी और नेशनल फैकल्टी पब्लिश कर रही है और जे स्पार्क इज द जर्नल ऑफ स्टूडेंट्स, जर्नल ऑफ सोसाइटी ऑफ प्रिवेंशन एडवोकेसी रिसर्च इन किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी। उन दोनों में कोप के दोनों मेंबर्स हैं, ठीक है, और मेंबर्स की जितनी भी डेटा है वो उनकी वेबसाइट पर अवेलेबल होता है। वहाँ पर एथिकल डायलेमास पर तो आपको पता चलेगा इसे पाकिस्तान का मसला नहीं है, इट इज द प्रॉब्लम ऑल ओवर दी वर्ल्ड। आपको बहुत से स्नैरियो ऐसे लगेंगे कि आप कहेंगे ओ ये तो हमारा मसला है, राइट। अभी एक हमारे हॉस्पिटल में कुछ स्टूडेंट्स थे, उन्होंने डेटा पब्लिश किया और जब असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू आए तो जो स्टूडेंट्स ने दूसरे के ऊपर एप्लीकेशन दे दी कि इसने मेरा डेटा प्लेजराइज किया और ये एक्चुअली मेरा काम था, एक्चुअली उन दोनों ने मिलकर एक टीम वर्क में किया था, एक ने पहले पब्लिश करा दिया और एक जो थी उसने उसके ऊपर केस कर दिया और इन द एंड दोनों को रिजाइन करना पड़ा फ्रॉम देयर जॉब्स। और या कमेटी ऑफ पब्लिकेशन एथिक्स में रिपोर्ट हुआ उनका डेटा और उन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर ये पूरी स्टोरी कोट की हुई है विदाउट गिविंग द नेम्स ऑफ द
people. Or what is this? जो भी डॉक्टर तैयब वसीम बात कर रहे थे, just jealousy. कोई भी researcher अकेला काम नहीं करता. They need someone, some mentor, some supervisor, some team, some data collection, some data analysis. So this is so unfortunate that whenever the ethical dilemma occur, it would not one person that would suffer. लोग समझते हैं हम इसके खिलाफ एप्लीकेशन देंगे तो ये सफर करेगा. याद रखिए वो सफर नहीं करेगा. वो पूरा इंस्टीट्यूशन भी सफर करेगा, वो पूरी टीम भी सफर करेगी, वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन भी सफर करेगी. Still, the name of King Edward Medical University, along with the Taj Hospital, is there on COG website. और हमारी कितनी दफा मीटिंग्स में ये डिस्कस हो चुका है, चैप्टर क्लोज हो चुका है, रिजाइन करके वो जा चुके हैं, लेकिन वो जो उसका स्कार है, it is not resolving anymore. कोई इसकी प्लास्टिक सर्जरी भी नहीं हो सकती, right? So ethical dilemmas are so sensitive. तो कोक करती क्या है, इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बस बात करूंगी. ऑथरशिप के डिस्प्यूट्स को देखती है, प्लैजरिज्म के इश्यूज को देखती है. इट इज वेरी इजी टू से ये इसने प्लैजरिज्म किया, बट इट इज वेरी डिफिकल्ट टू प्रूव कि प्लैजरिज्म हुआ. इट इज द सिमिलैरिटी मोस्ट ऑफ द टाइम्स, इट इज नॉट प्लैजरिज्म. बहुत से लोगों की जुबान इंग्लिश नहीं होती और वो वर्ड यूज करते हैं जो कि किसी और ऑथर ने यूज किया. अदरवाइज देयर रिसर्च इज जेन्युइन, देयर डेटा कलेक्शन इज जेन्युइन, एवरीथिंग इज जेन्युइन, राइट? And just by the similarity index, we can't give them the certificate of plagiarism, right? उसके लिए plagiarism committees होती हैं जो decide करती हैं कि ये plagiarism हुआ है या नहीं. If there is a plagiarism, then it is a serious offence, and then there are punishments, mild, moderate, and severe. And the severest form is resignation from the job, along with the name struck off from PMDC register. आप सब क्यों बिजनौर वाले medical college मैं इस वक्त यहाँ बैठे हैं, बिकॉज योर नेम इज इधर इन दी पीएमडीसी रजिस्टर और गोइंग टू बी इन पीएमडीसी रजिस्टर, ऐसे ही है ना? तो अगर वहां से नाम निकल जाए तो दिस इज बैड पनिशमेंट, राइट? सो इट ऑल्सो टेक इन अकाउंट डुप्लीकेट पब्लिकेशन. एक शख्स ने एक जर्नल में पब्लिश किया और फिर वही उठा के दूसरे जर्नल में भेज दिया. अगेन देर इज अ सीवियर ब्रीच ऑफ एथिक्स. यू आर नॉट सपोज्ड टू सबमिट सिमल्टेनियसली इन टू जर्नल्स, and you are not allowed to publish it in journals. और अब ये possible नहीं है कि ये बताना चाहिए, right? Then there are salami slices. थोड़ा सा डेटा उठा के कहीं भेज दिया, थोड़ा सा डेटा उठा के कहीं भेज दिया, salami slices करके सब बर्गर में आप लगाते हैं salami slices करके बाद में, ठीक है ना, छोटे छोटे कबाब के पीसेस. अगर आप अपने रिसर्च के साथ salami slices करेंगे, again it is a part of plagiarism. Then we have the reviewer misconduct. Reviewer को अप्रोच कर लिया, रिव्यू को कहा कि ये मेरा पेपर है, इसको जरा पास कर दें. अगेन दिस इज द टाइप ऑफ मिसकंडक्ट. गोस्ट एंड गेस्ट, किया ही नहीं रिसर्च, पता ही नहीं कौन सी रिसर्च, नाम डाल दिए ऑथर ने. एक्नॉलेजमेंट में भी नहीं, वो कॉन्फिडेंस का लेवल चेक करें, ये भी नहीं एक्नॉलेज कर दो कि थैंक यू वेरी मच, आपने मेरी हेल्प की है. सीधा ऑथर का नाम डाल दिया जिसको खुद नहीं पता कि उसका टाइटल क्या है, उसका रिसर्च क्या है, उसने काम क्या किया. दीज आर द गोस्ट ऑथर्स, राइट? फिर गिफ्ट ऑथरशिप, गेस्ट ऑथरशिप एक्सेप्ट. कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, यू हैव टू डिक्लेयर कि कहीं से फंडिंग आई है, किसने उसको स्पॉन्सर किया, यू हैव टू गिव द कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट स्टेटमेंट. अदरवाइज अगेन देयर इज अ सीवियर ब्रीच ऑफ एथिक्स. देन फैब्रिकेटेड एंड फैल्सिफाइड डेटा, जिसके लिए रिट्रैक्शन हो रही थी, जिसमें हमने आखिर में बात की. दिस इज अ वेरी फेमस जर्नल लैंसेट, और ये ऊपर कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट ऑफ एंजियोटेंसिन 2 रिसेप्टर ब्लॉकर an angiotensin converting enzyme inhibitor in non-diabetic renal disease cooperative trial, a randomized controlled trial, it has been retracted. ठीक है ना, ये already कोक की वेबसाइट पे मौजूद है. The New England Journal of Medicine, जिसका इस वक्त impact factor 100 से भी ज्यादा है, Lancet का 300 above है, right? इनकी retractions इसी बेस पे हुई जो मैंने आपको पीछे क्राइटेरिया दिखाया. It is good to get published, but it is worst to get unpublished or retracted or get the certificate of misconduct, fabrication, plagiarism. This is another article that has been retracted from New England Journal of Medicine. Then this is the recent and very famous retraction from Lancet during COVID-19 about hydroxychloroquine. Bahut use hui na hydroxychloroquine because of the research, and later on it was retracted. It was proved falsified and fabricated. What happened? Sorry? That's right. So, इससे पहले एक और बैलून फटे, my take home message is here.
Jur does an author need to abide by the codes of ethics laid down by Committee of Publication Ethics to get recognition of their work internationally. You are not a researcher only in Pakistan. You are not a medical student in Pakistan. Now you are a global health worker. You are a global researcher. Try to raise your standards to the global and international researchers. Promote responsible conduct of research, proper training and education on publication ethics and informed consent. Iske liye aaj aapne jaakar COPE guidelines zaroor study karne hain. Establish policies and procedures for investigating and reporting instances of alleged research misconduct. Provide support to assist with correcting incidences of misconduct and promote professionalism. And with this, I would request Dr. Sumer that in your IRB you must have the guidelines of COPE.